हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। हेलो, आप लोग कैसे हैं बताइए। मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आप स्वस्थ मस्त फिट रहिए, अपने अपने कामों में व्यस्त रहिए। देखिए, जय माता जी। जितने बड़े हैं सबको मेरा ढेर सारा प्रणाम, छोटों को ढेर सारा आशीर्वाद, प्यार ढेर सारा। तो मैं कुछ करना चाहती हूँ कि नेता नेता बनना इतना आसान नहीं है। नेता सब नहीं बन सकते हैं। जो धाते हैं ना, नेता बनने के लिए कर्तव्य चाहिए। कर्तव्य करते हैं, कर्म करते हैं, उतना प्यार मोहब्बत देते हैं तो आज नेता लोग के वोट मिलता है। और एक नेता को हजारों लाखों सैकड़ों वोट मिलता है। तो क्यों मिलता है? प्यार के वजह से, कर्तव्य के वजह से। हाँ, कुछ कुछ छिछोरे हैं ना, जो अपने आप के सोचते हैं कि हम बहुत बड़का नेता हैं। 4 गो 10 गो मुर्गा काट दिए, 10 बोतल दारू मंगा दिए, चेंगड़ा लोग के पिया खिया के जो ग्रुप बना लेते हैं और सोचते हैं कि हम खिया दिए तो मेरा पीछे पीछे घूरेगा। तो वो छुछुंदर असुअर लोग सुन ले, मैं उनके लिए वीडियो बना रही हूँ कि जितना दारू मांसो या जितना बियर कंट्री या पिया है तो वो कुत्ता लोग क्या करेगा, खा लेगा खींच के टेंगड़ी, आ पी लेगा, आ तुमको 2 लात मार के निकल जाएगा। इतना मत सोचो कि तुम्हारे गांड के पीछे पीछे घूरेगा। तुम गरीब आदमी को या लाचार आदमी को सोचोगे कि हम ग्रुप बना के इसको धमकियाए, डराए, इसको जलाएं, इसके पीछे दिन रात पड़ा रहे। तो ये सब सोचना तुम्हारा भूल है। क्योंकि जिसका कोई नहीं रहता है उसका ऊपर वाला उसका साथ देता है, जिसके लिए भगवान है। तो कर्तव्य ऐसा करो कि तुमको लह जाए,